कि मैं रेलगाड़ी के तीसरे डब्बे में 7वीं खिड़की पर बैठकर बाहर झांकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पटरियों को बहुत देर से ताक रहा था। और वो चांद जिसने पूरे सफ़र में मेरे साथ छुपन छुपाई का खेल खेला, कभी बादलों के पीछे छिप रहा था, कभी उन्हीं के पीछे से झांक रहा था। देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो दो पटरियां मुझे साथ चल रहे दो हमसफ़र की तरह लग रही थी, और उनकी ज़िंदगी भी ज़िंदगी के पूरे एक सफ़र की तरह लग रही थी। जिस सफ़र में उन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई हों, कभी अलग ना होने के वादे किए हों, और जो कभी अलग होने का ख्याल भी मन में आए तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेलगाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी, और साथ ही बर्बाद होंगी उसमें बैठी कई ज़िंदगियाँ। तो यानी कि कई जिम्मेदारियों को, कई ज़िंदगियों को अपने कंधे पर उठाकर चल रहे उन दो हमसफ़र के ही एक फ़ैसले पर टिकी होती है कई लोगों की ज़िंदगियाँ। जैसे जैसे मेरा सफ़र बीत रहा था, मेरी सोच उतनी ही गहराई पकड़ रही थी। ये ख्यालों की ज़िंदगी एक अजगर बनकर मुझे और कस के जकड़ रही थी। मैंने उन पटरियों को धूप में जलते देखा, पत्थरों में पलते देखा, मुश्किलों से निकलते देखा, कभी कभी फिसलते देखा, मगर मजाल है कि एक दूजे से अलग होने का नाम भी ज़ुबान पर आए। जैसे जैसे गाड़ी अलग अलग जंक्शन पर रुक रही थी, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इस सफ़र को मैं इसलिए भी इतनी गहराई से जी रहा था क्योंकि इस सफ़र को मुझे भुलाना नहीं था। धीरे धीरे करके उन दोनों पटरियों ने ज़िंदगी की जाने कितनी ही मुश्किलों को, कितनी ही मंजिलों को एक साथ पार किया। मंजिल तक पहुंचने से पहले तक एक दूजे से बेहद प्यार किया। पर अचानक मेरी नज़र एक तीसरी पटरी पर पड़ती है जो उन दोनों पर बहुत देर से एक घात लगाए बैठी है। हौले से पास आती है, पूछती है क्यों उदास है तू, क्या दिल पर कोई बात लगाए बैठी है। एक नाराज़गी को मानो एक सहारा सा मिल जाता है, डूबते को जैसे किनारा सा मिल जाता है। तो बस फिर उसी का हाथ पकड़कर उसकी राहों को, उसकी मंजिलों को अपना माने, उसी के साथ ऐसे चल देती है जैसे पीछे कुछ छूट ही नहीं रहा। दोनों अपने अपने हमसफ़र से इस तरीके से फिर से वही वादे करते हैं जैसे पिछला कोई झूठ ही नहीं रहा। तो मैं क्या ये मान लूँ कि मोहब्बत का ये सफ़र जिसके साथ शुरू हुआ है ज़रूरी नहीं उसी के साथ मंजिल हासिल हो, या फिर ये मान लूँ कि इंसान मोहब्बत ही तब करे जब वो इतना काबिल हो कि उसकी मोहब्बत में इतना तो ज़ोर होना चाहिए कि पैरों में बंधी सारी ही बेड़ियाँ पिघल जाएं। हम सफ़र ज़िंदगी भर एक ही रहे, मंजिल बेशक कितनी भी बदल जाए। शुक्रिया। तू जहन में किसी पहर में नहीं, ज़िंदगी खौफे कहर में नहीं। तू जहन में किसी पहर में नहीं है, ज़िंदगी खौफे कहर में नहीं है। सभी फूलों से खुशबू जा चुकी है अब, जब से तू इस शहर में नहीं है। कि सभी फूलों से खुशबू जा चुकी है अब, जब से तू इस शहर में नहीं है। मैं क्या अपने दायरे में रहूँगा सनम, मैं क्या अपने दायरे में रहूँगा सनम, मेरा लिखा हुआ तक बहर में नहीं। उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। नाराज भी खूब होती है मुझसे, पर उसे प्यार भी बहुत है। उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। नाराज भी खूब होती है मुझसे, पर उसे प्यार भी बहुत है। उस लड़की में वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए था यार, उस लड़की में वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए था यार। खूबसूरत तो वो है ही, समझदार भी बहुत है। खूबसूरत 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 तो वो है ही और समझदार भी बहुत है। शेर खास की खूबसूरत तो वो है ही और समझदार भी बहुत है। तेरी माँ की तरफ से मैं लिख रहा हूँ, तू बस घर आ जा। तेरी माँ की तरफ से मैं लिख रहा हूँ, तू बस घर आ जा। तुझे याद भी बहुत करती है, ऊपर से बीमार भी बहुत है। तुझे याद भी बहुत करती है, ऊपर से बीमार भी बहुत है। सबको लगती हैं वो परेशानियाँ अब तक, संभाल रखी हैं तेरी निशानियाँ अब तक। सबको लगती हैं वो परेशानियाँ अब तक,
संभाल रखी हैं तेरी निशानियां अब तक, उसका बाग तो सालों पहले ही उजड़ गया, बागबां रखता है निगहबानियां अब तक, बागबां रखता है निगहबानियां अब तक। उसने मुंह क्या मोड़ा मेरी गली से एक दिन, उसने मुंह क्या मोड़ा मेरी गली से एक दिन, महसूस होती हैं वीरानियां अब तक, महसूस होती हैं वीरानियां अब तक। उसका फरेब रंगे हाथों पकड़ा है जब से, उसका फरेब रंगे हाथों पकड़ा है जब से, पसीने से तर हैं पेशानियां अब तक। उस पत्रकार को जिंदगी की कहानी देता आया, यानी मैं एक ही पेड़ को पानी देता आया, आखिरी बार मिलने तो कुछ और ही सोच कर गया था, आते आते उसकी हर निशानी देता आया, आते आते उसकी आते आते उसकी हर निशानी देता आया। मैं इतना पागल कि एक प्यादे के चक्कर में, मैं इतना पागल कि एक प्यादे के चक्कर में दुश्मन को अपनी रानी देता आया, दुश्मन को अपनी रानी देता आया। बेटे को उसकी ज़रा भी कदर नहीं, बेटे को उसकी ज़रा भी कदर नहीं, बाप जिसके लिए हर कुर्बानी देता आया। तेरे जिस्म पर मेरे दिए हुए निशान हैं क्या, ज़रा देखकर तो बता मेरी जान है क्या। तूने मुझे इतना रुलाया कि मैं, तूने मुझे इतना रुलाया कि मैं भूल ही गया कि ये मुस्कान है क्या, भूल ही गया कि ये मुस्कान है क्या। तेरी आँखों में मुझे मेरी दुनिया दिखती तो है, तेरी आँखों में मुझे मेरी दुनिया दिखती तो है, तू भी देख मेरी आँखों में तेरा जहान है क्या। क्योंकि मेरे कानों में इधर उधर कहीं से अगर तेरा नाम पड़ जाता है तो मैं दौड़ा चला आता हूँ, चाहे जहाँ भी जिस भी हालात में रहूँ। मेरी मोहब्बत में मुझे पूरा हक है कि मैं तुझसे हर चीज़ का जवाब मांगूँ, ना कि किसी सवालात में रहूँ। मेरे सवालों का जवाब जो तुझसे आता है वो भी किसी सवाल से कम नहीं होता, जो हो जाते अगर एक हम तुम तो ये रिश्ता भी किसी मिसाल से कम नहीं होता। पर तेरी बेवकूफ़ियों के चक्कर ने मुझे हर कदम पर मजबूर किया है। मैं किसी से बात तक करना पसंद नहीं करता, और तो और खुद से भी दूर किया है। तन्हा सहमा सा घर के कमरे के किसी छोटे से कोने में एक जगह है मेरी। रोते रोते जब आंसुओं को पोंछता हूँ और सोचता हूँ क्या यही सज़ा है मेरी। पर जब सोचता हूँ कि मेरी सज़ा तो मुझे मिल ही गई, पर तेरी भी तो कोई सज़ा होगी। उसने खुद ही तो नहीं चूमा होगा तुझे, इसमें तेरी भी तो रज़ा है। वजह होगी कोई ना कोई मुझसे दूर जाने की, वो बात अलग है तुम बताना नहीं चाहते। आदत से कितने मजबूर हो कि सता कर कहते हो कि और सताना नहीं चाहते। चल बस यहाँ अपनी नज़्म को ख़त्म करता हूँ, लिखने को और कुछ बाकी नहीं है। दुनिया की बड़ी से बड़ी सज़ा भी मिल जाए तुझे, मेरे लिए तो इतना भी काफ़ी नहीं है।